इसका एवेंजर का थर्ड वीडियो ये है अपना, जैसे कि देख रहा है। ये एवेंजर का तो ये है नहीं, दूसरी गाड़ी का है। ये अपने रॉकर वगैरह डलेंगे इसके। एक रॉकर पीस कितने का आएगा? 322 रुपये का रॉकर पीस, ठीक है। 322 रुपये का है। ये 5 लग चुकी हैगी। और ये अपना लेफ्ट हैंड का फुट रेस्ट हैगा। पार्ट नंबर भी देख लो काम आएगा। 242 रुपये का फुट रेस्ट हैगा। और ये इसका हब हो गया। हब कितने का है? 257 का हब हैगा, ठीक है दोस्तों। और कैप वगैरह भी आती है, दूसरी गाड़ी का है। और ये है अपना चैन टेस्नर्स, जीसी नंबर से लगता है। 207 रुपये MRP, ठीक है गाइस। रॉकर तो अपना हो जाएगा। चैन पॉकेट डलेगा एवेंजर का। चैन पॉकेट का ये होता है कपलिंग रबड़। ये कितने रुपए की हैगी? 166 रुपये की। प्लस ये चैन पॉकेट की प्राइस क्या है ये अपनी? 2239 रुपये की, ठीक है दोस्तों।